और आज के ब्लॉग में मैं आपको एक ऐसे वाटरफॉल दिखाने जा रहा हूँ जो कि गिरिडीह में स्थित एक उसरी वाटरफॉल है, जो दरबार से अप्रॉक्स 50 किलोमीटर की दूरी पर है। आप बाइक और कार से भी जा सकते हो। तो आज मैं आपको ये वाटरफॉल दिखाऊंगा और चलिए मिलता हूँ फिर। सब तक ये हम लोग टाइम से पहुंच गए। यही यही वो नाम मुराद है जिसके चलते लेट हुआ है। गौर से देखिए, गौर से देखिए तो समझ है। पर नहीं तो क्या बस है, बस ये अचानक से पता है ना, इसलिए मेरा पेट होती है। बोला नहीं करीब लगाया संस्कृति देखिएगा तो इसमें लगाया देखिए। अब तुम लड़की है वो है देखिए क्रिमिनल हम 9:36 में मैसेज किया, 9:30 में रेडी हो गया। 12 बजे मैसेज करता है यहाँ जाना है। आगे से लेफ्ट, वहाँ से लेफ्ट हम लोग। हाँ बहुत लेट तो यही आने में कर दिया। तो मैं नीचे को निकल रहा था और कोई बात नहीं। वो अब ये वो आता नहीं उसे, वो उसको पहले बोल के रेडी रखता ना। हाँ बाबा सम्राट।
सो गाइज हम लोग उसरी नदी गिरिडीह में जो है वो पार हो चुके हैं। यहाँ से 1.5 से 2 किलोमीटर की दूरी पर एक उसरी वाटरफॉल है। देख सकते हो व्यू। फिलहाल तो इधर कुछ खाने को मिलेगा नहीं, तो इसलिए हम लोग क्या करेंगे कि पहले कुछ खाने के लिए मिलेंगे। लंबा हाईवे में ये रोड तो लग रहा है कि पहले बना ही नहीं है। नहीं, इसी को छोड़ दिया अभी तक। शुरू से स्थिति इस रोड पे सही था, अभी काम लगाया उधर से। ये लोगों को लाए हम आपका गुड़ का रसगुल्ला खिलाने के लिए। बाबा बड़ी गर्म है। क्या हुआ? ये वो शॉप है जहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ से उर्फी वाटरफॉल से करीब 2 से 2.5 किलोमीटर की दूरी पर है। केंद्रीय कारा गिरिडीह। हम लोग अभी कभी कैदी छुपे हैं, तो 2 कैदी छुपे हैं अभी उनको चाय नाश्ता करा रहे हैं। 10 साल के बाद कोई कैद नहीं है। तो यही वो रास्ता है उसी वाटरफॉल जाने का। तो बस तो यहाँ से कितना किलोमीटर दूर होगा? 2। अच्छा हाँ, तो ये देख, हाँ ऐसा है। अप एंड बैठे ये नहीं है।
तो फ्रेंड्स ये वो वाटरफॉल है जिसके बारे में मैं आपको बता रहा था। ये उर्फी वाटरफॉल है। बहुत ही सुंदर वाटरफॉल है। आप यहाँ पर आ सकते हो बाइक। ब्लॉग को भी करते हैं अंत। आप लोगों को मैंने दिखाया ये उसरी वाटरफॉल है जो गिरिडीह स्थित पुंगरी के जंगलों के बीच पर है। यहाँ बाइक से 10 से या 62 से नहीं, नरवा से अप्रॉक्स 50 किलोमीटर दूरी पर है। तो 3 नेक्स्ट जैसे रहा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय। I don't know.